बहुत ठंड है, ये कंबल ओढ़ो आप। 12-14। तब यह औरत भिखारी के लिए खाना मंगवाने जाने लगती है और तभी यह लड़की अपनी पुरानी नौकरानी को जोर से आवाज लगाकर रुकाती है और यह लड़की अपनी पुरानी नौकरानी से आकर कहती है, अरे कमला, तुम तो पहले बहुत गरीब थी और तुम लोगों के घर में काम करती थी और आज तुम इतना अमीर हो गई हो। वह कैसे? और दोस्तों, औरत कुछ ऐसा बात बताती है जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे, लेकिन उसे सुनने से पहले लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। कल नौकरानी मेहनत करके अपने बेटा को पुलिस ऑफिसर बनाई है।